हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास Lenovo IdeaPad Slim लैपटॉप आया है और इसमें प्रॉब्लम है कीबोर्ड का। इसका स्पेस कीबोर्ड प्रेस रह जाता है, यानी कि फंस के रह जाता है। और जब अपन इसको ऑन करते हैं, लैपटॉप को ऑन करने पे भी ये जहाँ इसका पासवर्ड लिखना है वहाँ पे ये कंटिन्यू प्रेस रह जाता है। हम इसका सॉल्यूशन करेंगे, कुछ देखते हैं। पहले जनरली हम हार्डवेयर चेक कर लेंगे, इसका कीबोर्ड का प्रॉपरली केबल है, जो डाटा केबल प्रॉपरली इंस्टॉल है, अच्छे से लगा हुआ है कि नहीं। कीबोर्ड के अंदर स्पेस जो बार है, स्पेस बार, ये इसका ऐसे रह जाता है। इसको देखेंगे हम। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये कंटिन्यू स्पेस बार जो है ये प्रेस हुआ। हमें इसको, कस्टमर कहता है पहले बैक की से ये पूरा क्लीन करता है, फिर ये यहाँ पे अपना पासवर्ड लिख के ओपन करता है। ये स्पेस बार इसका फंसा रह जाता है। इस की को पहले हम लैपटॉप में कीबोर्ड को हार्डवेयर इसका चेक करेंगे। इसका हार्डवेयर इसको चेक करेंगे। पहले इसको ओपन कर लेंगे बैक साइड से। ओपन करने के लिए पहले लैपटॉप को हम शट डाउन कर लेंगे। शट डाउन करने के बाद हम अपने लैपटॉप को पहले ओपन कर लेंगे। इसको ओपन करते हैं। लैपटॉप के सभी नटों को खोल लेंगे बैक साइड से और इसको नॉर्मली आराम से बैक साइड निकाल लेंगे पूरा। देखिए इस तरह से ये पूरा निकल जाएगा लैपटॉप बैक साइड। ये इसकी लैपटॉप की बैटरी लगी हुई है। ये इसका वाईफाई कार्ड लगा हुआ है। लैपटॉप का ये मदरबोर्ड है। देखिए इसका एक ये पॉइंट ब्रेक है। ये हमारे कीबोर्ड का सॉकेट है। इसको हम निकाल के इसी को चेक करना है हमें। इसको हम आराम से निकाल लेंगे इस तरह से। देखिए इस पॉइंट पे कार्बन आने की वजह से भी कभी कभी ये प्रॉपर्ली वर्क नहीं करता है। टेढ़ा हो जाने की वजह से हल्का सा टेढ़ा भी दिखाई दे रहा है। इसको हम सही कर देंगे। इसके टच बोर्ड का ये बायोस की बैटरी लगी हुई है। इसकी ये बैटरी लगी। इसको पहले इस बैटरी को अलग कर लेंगे हम।
इसकी लिथियम बैटरी है, इसको अलग कर लेंगे। कीबोर्ड का पॉइंट चेक कर लेंगे। ये देखोगे आप, एक कीबोर्ड का जो पॉइंट है केबल के, ये सब सही दिखाई दे रहा है। केबल के पॉइंट से कोई दिक्कत नहीं है, कीबोर्ड का इशू है। कीबोर्ड का जो बटन है ये बहुत दिन से यूज़ नहीं किया गया, इस वजह से भी जाम हो जाता है। इसको हम अच्छे से साफ कर लेंगे। इसको वापस एज इट इज वैसे ही लगा लेंगे जैसा हमारा ये पहले लगा था। इसको हम वापस वैसा ही फिट कर लेंगे इस तरह से। ये सभी नट बोल्ट्स को वापस लगा लेंगे। उसको एक बार हवा लगा लेंगे, एयर लगा के हम अच्छे से साफ कर लेंगे वो।
ऑनलाइन कीबोर्ड टेस्टिंग के लिए हम लोग कीबोर्ड टेस्टर ऑनलाइन, ये वाला सॉफ्टवेयर नीचे वाला, इस पर क्लिक कर लेंगे। ये हम चेक कर लेंगे। तो ये चेक कर लेगा कि कौन सा कीबोर्ड हमारा इश्यू हो रहा है। हमारा ये वाली बटन में दिक्कत लग रही है, यानी कि इंटर के ऊपर वाला। कस्टमर ने हमें बताया था स्पेस बार नहीं है इसका, स्पेस बार बिल्कुल राइट है। ऑनलाइन चेक कर रहे हैं, स्पेस बार बिल्कुल हमारा राइट है। ये सफ़ेद हो जाएगा, अगर किसी की के अंदर कोई दिक्कत होगी तो वो ग्रीन होके रह जाएगा। ये देखिए, हम प्रेस करते जा रहे हैं एक एक को, यहाँ पे ये ऊपर चेक होते जा रहा है। सभी कीबोर्ड के बटन हम प्रेस करके देख लेंगे। ये देख रहा है ना अपन, ये फंस के रह जा रहा है। ये देखिए, वापस हम प्रेस इसको करते हैं, प्रेस इसको कर रहे हैं, और ये वाला वो किसी दूसरे को प्रेस कर रहे हैं, पी को, ओ को, आई को, यू को। ये वाला बटन फंस के रह जा रहा है, ये वाला बटन फंसा है इसका, ना कि स्पेस। और भी हम सब चेक कर लेंगे इस तरह। तो हमें पता चल गया इंटर के ऊपर वाला ये जो बैक कर्सर का है, ये वाला की हम डिसेबल कर देंगे। इसको डिसेबल करने के लिए हमें सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा, कीट्विक। हमें लिखना पड़ेगा कीट्विक। क्या लिखना पड़ेगा, गूगल पर सर्च करेंगे हम कीट्विक, KEYKTWEAK, कीट्विक। कीट्विक का सबसे पहला ऑप्शन ये जो है, इस पर क्लिक करेंगे हम डाउनलोड कर लेंगे इसके ऑप्शन को। ये देखिए, इस तरह से कीट्विक। अगर किसी एक बटन से अगर हमें दिक्कत है तो हम उसको डिसेबल कर सकते हैं। कीट्विक इस तरह से अभी ओपन हो जाएगा, थोड़ा नेट स्लो चल रहा है। देखिए, इसको हम डाउनलोड कर लेंगे। ये डाउनलोडिंग की प्रोसेस शुरू हो गई।
यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है। इस सॉफ्टवेयर को हम इंस्टॉल कर लेंगे। कीटवेक, अच्छा सॉफ्टवेयर। अगर हमारे लैपटॉप के कीबोर्ड में किसी एक की से हमें दिक्कत है तो हम उसको बंद कर सकते हैं इससे। देखिए, इसको इंस्टॉल एग्री कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। कीटवेक सॉफ्टवेयर हम डाउनलोड कर लेंगे। ये कभी इंस्टॉल हो गया है, क्लोज कर देंगे इसको। ये कहाँ से आएगा, ये हमको सर्च बार में यहाँ सर्च करना पड़ेगा। KEY, ये देखिए ये आ गया कीटवेक। यहाँ से सर्च होगा। ये कोई अपना आइकॉन नहीं बनाया, कुछ नहीं बनाएगा। इस पर अपन क्लिक करेंगे, यहाँ यस करेंगे, कीटवेक आ जाएगा। अब देखिए ये विंडो खुली, जो यहाँ से हम अपने सॉफ्टवेयर से, इस सॉफ्टवेयर से हम अपने कीबोर्ड के किसी भी बटन की सेटिंग, उसको रीमैपिंग सब कर सकते हैं। ओके, देखिए क्या करना पड़ेगा। ये कौन से नंबर का होगा अपना, ये वाला, ये यहाँ ये दिखाई दे रहा है। देखिए 29 पे दिखा रहा है ये। इसको अपन ने सेलेक्ट कर लिया 29 को। यहाँ इसको कर देंगे डिसेबल की, डिसेबल की कर दिया 29 नंबर। ये देखिए यहाँ बगल में इसका पेंडिंग चेंज, ठीक है, पेंडिंग चेंज कर दिया। इसको अपन रीमैपिंग भी कर सकते हैं। रीमैपिंग मतलब हमारे कीबोर्ड में ये बटन ख़राब है, इसको हम किसी भी ऑप्शनल बटन पे, जिसको हम लोग चाहते हैं, मान के चलो यहाँ पे अपन फंक्शन पे इसकी रीमैपिंग कर सकते हैं। फंक्शन की पे, विंडो की पे, ठीक है, जिस बटन पे भी हम इस बटन की सेटिंग चाहते हैं उसकी रीमैपिंग कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे जाना पड़ेगा। यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेंगे। इसकी रीमैपिंग करने के लिए देखिएगा अपन, ये वाला था ऑप्शन, ठीक है। इसको अपन ने सिलेक्ट कर लिया। 29 नंबर की है, इसका रीमैपिंग करेंगे। नहीं, इसका क्या है, यहाँ पे जो हमें सेट करना है उसको सेलेक्ट करना है। सॉरी, रीमैपिंग के लिए हमको यहाँ से जो हमको सेट करना है, मान के चलो ये फंक्शन की के ऊपर इसकी रीमैपिंग करने के लिए हम फंक्शन की को सिलेक्ट करेंगे। थोड़ा हमें कंफ्यूज हो जाता है। फंक्शन की सॉरी, फंक्शन की पे यहाँ पे मैं लिस्ट में चेक कर रहा हूँ। फंक्शन विंडो,
विंडो फंक्शन की का ऑप्शन क्या होगा 56। फंक्शन अदर किसी की पे भी सेट कर सकते हैं। एक मिनट, फंक्शन है बैक स्पेस टैब, इसको रीमैपिंग फंक्शन की और विंडो की नहीं मिल रही, अदर किसी की पे कर देंगे सेट। लेफ्ट शिफ्ट, राइट शिफ्ट, लेफ्ट शिफ्ट, शिफ्ट बटन पे नहीं, कैप्स लॉक पे भी नहीं, किसी जो ये कम यूज़ करते हों, डिलीट करते होंगे यूज़, ओम करते होंगे यूज़, इसकी को कहाँ पे सेट किया जाए। एक कंट्रोल यहाँ पे, इसमें एक कंट्रोल यहाँ पे, 2 कंट्रोल की है, इसकी रीमैपिंग करनी पड़ेगी किसी दूसरी की। कंट्रोल राइट शिफ्ट, राइट शिफ्ट पे सेट कर दें, यहाँ पे राइट शिफ्ट पे इसको सेट कर देंगे अपन, राइट शिफ्ट यही कहलाएगा। यहाँ पे इसमें है राइट शिफ्ट, ये वाला इस पे सेट कर देंगे राइट शिफ्ट पे। चलिए राइट शिफ्ट पे रीमैप के पहले इसको रीस्टार्ट करना, अब इसको यहाँ पे रीमैप कर दें, फिर ये अप्लाई, सिस्टम रीस्टार्ट। अब देखते हैं यहाँ प्रॉब्लम शूट आउट हुई कि नहीं। रीमैपिंग सॉफ्टवेयर से हमारे कोई एक आध लैपटॉप की फंस रही है तो हम उसकी रीमैपिंग कर सकते हैं। नहीं हुआ तो हम फिर से उस की को डिसेबल ही कर देंगे इस वाली को। अगर आप इसको ज़्यादा दिन तक लैपटॉप को यूज़ नहीं करते हैं, रखे रहते हैं, तो की क्या है बैठ जाती है बल्कि। देखिए हमारा काम हो चुका है, फिल्टर की जो हमारी है वो उसने बंद कर दी है, ठीक है। बोर्ड शट डाउन शिफ्ट, ओह यस, देखिए प्रॉब्लम शूट आउट हो गई। अब कोई भी किसी तरह का इशू नहीं आ रहा इसमें। अब पासवर्ड लिखेगा कस्टमर, सीधा एंटर हो जाएगा।
इस अपन अब चाहते हैं कि हमारे लैपटॉप का कीबोर्ड कोई की जैसे हमें परेशान कर रही है ये वाली, इसको ही हमें खाली डिसेबल करना है। इसका हमें यूज़ नहीं करते हैं ज़्यादा, इसको हमें डिसेबल करना है। तो इस कीबोर्ड से, इस सॉफ्टवेयर से, की ट्विक से इसको पूरी तरह से डिसेबल कर सकते हैं। इसको पहले हम सेलेक्ट कर लेंगे, 29 पे सिलेक्ट है। इसको सेलेक्ट कर लेंगे कीबोर्ड को। ओके, इस की को हम सीधे डिसेबल की पे सेलेक्ट करेंगे और अप्लाई करके कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर लेंगे। ये कीबोर्ड पे ही हमारी डिसेबल हो जाएगी की, ये हमें परेशान नहीं करेगी फिर। लैपटॉप हमारा एक बार रीस्टार्ट होएगा और इस तरह से अगर हमारे कीबोर्ड की कोई की फंसी रह जाती है, लॉन्ग वही प्रेस रहती है, इसको हम इस तरह से डिसेबल भी कर सकते हैं की ट्विक से। की ट्विक एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, इससे हम लैपटॉप की कीबोर्ड की सेटिंग, उसकी रीस्टोर मैपिंग कर सकते हैं। किसी अदर की को किसी दूसरी जगह सेट करना हो, उसकी रीमैपिंग भी कर सकते हैं। और उसको अपने लैपटॉप पर अगर कोई एक आध से हमें प्रॉब्लम है कि उसे उसको हम डिसेबल भी कर सकते हैं, कीबोर्ड पे वो चलेगा ही नहीं। की ट्विक सॉफ्टवेयर, इससे हम अपने कीबोर्ड की सेटिंग कर सकते हैं। तो आज के लिए जानकारी थी। ये लैपटॉप हमारा ऑन हो चुका है। अब देखेंगे आप किसी तरह से ये अटका नहीं रह रहा है। यहाँ हम सीधा अपना पासवर्ड डालेंगे और लैपटॉप हमारा ये चालू हो जाएगा सीधा। तो गाइस, वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आज के लिए ये जानकारी थी। थैंक यू।